अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं आपको कोर्ट की जगह दिखाऊंगा, रास्ता दिखाऊंगी, व्यूज़ दिखाऊंगी और इंशाल्लाह मेरे साथ रहें और इंजॉय करें। अभी हम लोग पहुँच चुके हैं केरी। ये हम लोग पहुँचे हैं केरी। अब केरी के बाद आता है ये नाला आ गया बड़ा वाला। बहुत ज़्यादा कीचड़ आ रहा है, हमसे चला ही नहीं रहा। अभी बारिश हुई है जिसकी वजह से नदी और नालों का पानी गंदे हो गए। जब इस नाले में बारिश हो जाए ना तो यहाँ चला नहीं जाता, इतना ज़्यादा तूफानी नाला आ जाता है कि
चैनल सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट्स करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अल्लाह हाफिज़।